वो जो हमारी जिंदगी का फलसफा हमारे शेरों से लगाते हैं, वो जो हमारी जिंदगी का फलसफा हमारे शेरों से लगाते हैं, चलो थोड़ा वक्त उन्हें फलसफा क्या है समझाने में बिताते हैं। बीच बीच में पॉज दूंगा तो थोड़ा ताली बजा देना। हाँ वही सीख रहा हूँ, सीख रहा हूँ, नितेश ने सिखाया कि वो जो हमारी जिंदगी का फलसफा हमारे शेरों से लगाते हैं, चलो थोड़ा वक्त उन्हें फलसफा क्या है समझाने में बताते हैं। बता दो उन्हें कि हमने पतझड़ में बैठ के बरसात लिखी है, बता दो उन्हें कि हमने पतझड़ में बैठ के बरसात लिखी है, जो आंखों पे भी नहीं आई वो बात लिखी है। चांद को देख सूरज का चमकना लिखा है, चांद को देख सूरज का चमकना लिखा है, जो किताबों में दबके बिखर गए कहीं उन मुरझाए फूलों का महकना लिखा है। चेहरे पे झलकती खुशी में आंखों की रुवाई लिखी है, चेहरे पे झलकती खुशी में आंखों की रुवाई लिखी है, भीड़ में भटकती बिखर गई वो मायूस तन्हाई लिखी है। रातों में जगमगाते सवेरे लिखे हैं, गर्दिश में झिलमिलाते अंधेरे लिखे हैं, और अब गौर फरमाइएगा, मोहब्बत में वफाई लिखी है। मोहब्बत में वफाई लिखी है, सियासत में सफाई लिखी है, इश्क को काम लिखा है, रहीम को राम लिखा है, अंधों के ख्वाब लिखे हैं, गलियों के नवाब लिखे हैं, नवरात्रि में रमजान लिखा है और गैरों को भी भाईजान लिखा है। शुक्रिया। हमने लिखा है सपनों को मार के लाल रंग को सिंदूर, हमने बलात्कारियों को इंसान लिखा है, और विकास के नाम पे वो चिल्लाते हैं शहीद शहीद, और हमने उनके भाषणों में भारत महान लिखा है। बैंगलोर में नया हूं तो जमी मुकम्मल नहीं दो गज भी इस शहर में मुझे, जमी मुकम्मल नहीं दो गज भी इस शहर में मुझे, तारों से भरा आसमान लिखा है, और पैदा होते ही ठप्पा लगाया था कि जलाएंगे मुझे, और पैदा होते ही ठप्पा लगाया था कि जलाएंगे मुझे, कल गुरुद्वारे की सीढ़ियों पे बैठ कब्रिस्तान लिखा है। ऑनर किलिंग बहुत सारी चीजें होती हैं उसके लिए है कि वो जो तुम्हें, वो जिन्हें तुम्हारे बनाए नियम समझ नहीं आए, वो ना समझ जिन्हें तुम्हारे बनाए नियम समझ नहीं आए, उनकी मोहब्बत का खून से रंगा अंजाम लिखा है, और ऐ खुदा जब जब हुआ है जिक्र तेरा घर बसाने का, और ऐ खुदा जब जब हुआ है जिक्र तेरा घर बसाने का, हजारों उजड़े घरों में बहला चीखता कतलेआम लिखा है। थैंक यू। और कल्पना लिखते लिखते सच लिखना भी भूले नहीं है हम, कल्पना लिखते लिखते सच लिखना भी भूले नहीं है हम, मगर उस सच से हमारी जिंदगी का अंदाजा लगा लो तुम, इतने भोले भी नहीं है हम। अब मेरी मानो तो लेखकों को उनके लिखे पे आंकना बंद कर दो तुम, मेरी मानो तो लेखकों को उनके लिखे पे आंकना बंद कर दो तुम, लिखना कला है, कला का कुछ तो मान रख लो तुम, और जो शब्दों से खेलते हैं लिखने का हुनर जानते हैं, जो शब्दों से खेलते हैं लिखने का हुनर जानते हैं, और तुम्हें लगता है कि उन्हें पढ़ के उनका सच जान लोगे, तो यकीन मानो हम दुनिया तुमसे थोड़ी ज्यादा पहचानते हैं। थैंक यू।